अल्लाह के बनाए 3 ऐसे जानवर जो परिंदे नहीं हैं लेकिन फिर भी उड़ सकते हैं। नंबर 1, ड्रैको लिजर्ड नाम की ये छिपकली अपने शरीर से बने पंखों की मदद से एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक उड़ सकती है। इसे देखकर यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि छिपकली भी हवा में उड़ सकती है। नंबर 2, फ्लाइंग स्क्विरल। गिलहरी तो सबने देखी होगी, लेकिन ये खास किस्म की गिलहरी एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक 90 मीटर की दूरी तक हवा में उड़ान भर सकती है। अल्लाह ने इसके हाथ पैरों के बीच ढीली झिल्ली दी है जो पैराशूट की तरह काम करती है। नंबर 3, फ्लाइंग स्नेक। ये सबसे हैरान कर देने वाला जीव है। जी हाँ, सांप भी उड़ सकता है। थाईलैंड के जंगलों में मिलने वाला ये सांप अपने शरीर को फैलाकर ग्लाइड करता है और 100 मीटर तक हवा में तैर सकता है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।